Welcome to Key Mastery 2.0, where we unlock the secrets to effortless typing. So hi everyone, this is me आशीष from Key Mastery 2.0। अगर आप पहली बार इस वीडियो में आए हो तो वीडियो ये आपको बहुत खुश करने वाली है, और अगर आप दूसरी बार या तीसरी बार या बार बार आ चुके इस वीडियो पे तो आप ऑलरेडी खुश हो अब मेरी वीडियो से। और कितना खुश हो गए भाई। तो स्टार्ट करेंगे हम DSSB LDC का टेस्ट, या फिर आप कह सकते हो JSA का टेस्ट। एफर्टलेस टाइपिंग करेंगे भाई। फास्ट टाइपिंग मुझे नहीं पसंद है, मैं एफर्टलेस टाइपिंग करके आपको कोशिश करूंगा कि आज 100% एक्यूरेसी लाऊं। भाई कोशिश करूंगा, क्या पता 90% आए, 95% आए। वैसे तो आज तक आई नहीं 99 से कम, लेकिन क्या पता आज आ जाए, क्योंकि लाइव में करने वाला हूँ भाई। लाइव में रिजल्ट दिखेगा मेरा, तो भाई इज्जत का सवाल है कि मासी 2.0। ठीक है, एरर 0 रखेंगे, कोशिश करेंगे 0 रखने की, या फिर 1 2 3 इतनी रखने की। एक्यूरेसी 99 मिनिमम रखेंगे। 100 आ रही तो अच्छी बात है, मुझे नहीं चाहिए भाई, 99% रखेंगे। और बैक स्पेस का काउंट 10 से कम रखेंगे भाई। मैं रखूंगा 10 से कम, आपको नहीं रखना। आपको कितना रखना है? 50 से कम रखना है या 60 से कम। मैक्सिमम 60 होना चाहिए, उससे ज्यादा बैक स्पेस का काउंट नहीं होना चाहिए, अगर आप चाहते हो एफर्ट ना लगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं अपना एफर्टलेस टाइपिंग के साथ DSSB का टेस्ट। लाइव टेस्ट पे जाएंगे हम, सिलेक्ट करेंगे DSSB। हमारे पास पैसेज है एक, इस पे क्लिक करेंगे। Here you can see my name is Ashish and I belong to one and only Key Mastery 2.0। Now scroll it down। भाई इसको टेस्ट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि स्क्रीन टू स्क्रीन नहीं करेंगे, पेपर टू स्क्रीन करने वाले हम ये टेस्ट। एफर्टलेस टाइपिंग के साथ करेंगे। अगर आपको नहीं पता क्या होता है एफर्टलेस टाइपिंग, तो आप मेरी पुरानी कोई भी रैंडम वीडियो उठा के देख सकते हो। एग्जाम के पर्पज से मत देखना। आप सोचो कि आपको कोई भी एग्जाम, वैसे सारे एग्जाम की मिल जाएगी, फिर भी अगर ना मिले तो आप कोई भी एग्जाम की उठा के देख लेना, आपको पता चल जाएगा कि एफर्टलेस टाइपिंग का मतलब क्या होता है और की कैसे जाती है। तो चलो स्टार्ट करें अपनी एफर्टलेस टाइपिंग से। भाई DSSB का टेस्ट क्वालिफाई करना है कैसे करके। बहुत इजी एग्जाम आया है आपका, बहुत इजी एग्जाम। टाइपिंग की वजह से फेल मत होना। चलो स्टार्ट करें फिर। ये है पेपर, फोटो क्लिक कर लिया मैंने इसकी। ये स्क्रीन, पेपर टू स्क्रीन।
चलो स्क्रॉल करें फिर इसको। चलो इसको रिपीट करें फिर आगे।
छोड़ देते हैं इसको यहीं पे। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है DSSB LDC का टेस्ट, या फिर आप कह सकते हो JSA। टू 2100 की स्ट्रोक्स गिवन थे और हमने जो टाइप करे है वो है 2746। 10 मिनट्स का टेस्ट था और हमने जो कंप्लीट किया है वो 10 मिनट्स में कंप्लीट किया है। 1 मई का लाइव टेस्ट था। आप चाहो तो इसका रिजल्ट देख सकते हो, आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो AR टेलीग्राम ग्रुप, वहाँ पे आपको PDF शेयर होती है। जब आपका लाइव टेस्ट कंप्लीट हो जाता है, मतलब टाइम उसका ओवर हो जाता है, तो आपको PDF मिलती है। आप उसमें देख सकते हो कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, कितनी आपकी स्पीड है, कितने से आगे चल रहे हो, कितनों से पीछे चल रहे हो। अब यहाँ पे मैंने जहाँ तक मुझे याद है कि जो मैंने इस लॉगिन किया हुआ है ये की मास्टरी के नाम से, आप देख सकते हो स्पीड दिखा देगा उसमें 54 ग्रॉस है, 54 नेट है, बैक स्पेस का काउंट 9 है और एक्यूरेसी 100% आ गई है भाई। क्वालिफाइड हो चुका है हमारा टेस्ट। जब ये 100% की एक्यूरेसी आती है तो ये पैसेज नहीं दिखाता, तो इसे सेव कर लेते हैं पहले। तो ये किया हमने DSSB LDC या फिर JSA का टेस्ट बोल सकते हो। पेपर टू स्क्रीन किया, ये है हमारे पास पेपर, ये है हमारे पास स्क्रीन। मैंने आपको करके दिखाया पेपर टू स्क्रीन। एक्यूरेसी जैसे आप देख पा रहे हो कि लोग मुझे क्यों द किंग ऑफ एक्यूरेसी बोलते हैं, क्योंकि मैं एक्यूरेसी 100% रखता हूँ या रखवाता हूँ, और जैसे ही आपकी एरर होगी आपको पता चल जाएगी। इसी को बोलते हैं एफर्टलेस टाइपिंग। इसमें एफर्ट नहीं लगता, इसी वजह से क्या होता है, मिस्टेक नहीं होती, इसी वजह से बैक स्पेस कम होता है, इसी वजह से स्पीड आपकी ज़्यादा से ज़्यादा रहती है बिना मेहनत के। लोग कहते हैं कि सर प्रैक्टिस पे डिपेंड है, प्रैक्टिस पे डिपेंड है। जहाँ पे भी मैं देखता हूँ जिस ग्रुप में वो बोलते हैं कि कौन सा कोर्स, यहाँ तो प्रैक्टिस पे डिपेंड होती है। सर क्या हो गया, आपको कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो। तो मैं आपको बता दूं कि आपने मेरी वीडियोस नहीं देखी, आपको पता ही नहीं अभी की मास्टरी 2.0 आ चुका है यूट्यूब पे आपकी लाइफ में, जो आपके थॉट बिल्कुल चेंज कर देगा। अब आप सोचेंगे सर कितनों के थॉट चेंज करोगे आप, कितनों के थॉट। तो भाई मुझे जो थॉट चेंज करने हैं, पूरे लोगों के, पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं सबके थॉट चेंज करने हैं। कुछ हज़ारों के मैं कर चुका हूँ, कुछ लाख के मैं करने वाला हूँ, और करोड़ों के तो हो ही जाएंगे जब। मेरा बस एक ही टारगेट रहता है कि पर डे मुझे किसी एक का माइंड में ये समझाना है कि एफर्टलेस टाइपिंग होती है। ठीक है, उनका थॉट चेंज करना, जो उनका गलत थॉट बिठाया गया है या फिर उनके दिमाग में रहा गया है, तो वो उनका थॉट चेंज करना। और एक का अगर मैं चेंज कर रहा हूँ तो मैं करोड़ों का भी चेंज कर सकता हूँ, क्योंकि स्टार्टिंग करते ही भाई आगे बढ़ा जाता है। कोई प्रो नहीं होता, सब बिगनर होते हैं। मैं भी बिगनर था, फिर एडवांस, फिर एक्सपर्ट। नाउ हियर आई एम द फाउंडर ऑफ की मास्टरी 2.0। आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो, मेरा की मास्टरी का कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। फास्टेस्ट इंप्रूवमेंट को कोर्स के नाम से जाना जाता है, या फिर एफर्टलेस टाइपिंग के नाम से जाना जाता है। भाई फर्क नहीं पड़ता। 15 दिन, सपोज करो आपके पास 15 दिन बचे, सिर्फ आपको समझ भी नहीं आ रहा कि सर टाइपिंग छोड़ू, करूँ, क्या करूँ, स्पीड बढ़ नहीं रही है, बैक स्पेस बढ़ता जा रहा है और एक्यूरेसी तो खत्म हो गई बिल्कुल। तो आप ज्वाइन कर सकते हो, फर्क नहीं पड़ता कौन सा एग्जाम है भाई, ज्वाइन कर लो। आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा आपको की मास्टरी 2.0 के नेम से। वहाँ पे आपको मिल जाएगा कोर्स की पूरी डिटेल A to Z। एडमिशन फॉर्म फिल करना है और पूरा प्रोसीजर वहाँ पे दे रखा है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है, अगर आप चाहते हो मैं ऐसे ही एफर्टलेस टाइपिंग करता रहूँ 100% एक्यूरेसी के साथ, 0 एरर के साथ, और बैक स्पेस तो बिल्कुल खत्म कर दूंगा मैं आप सभी का, जो वीडियो देख रहा है। सो थैंक यू सो मच।